ये बताओ पालक साग खाने से क्या फायदा मिलती है। पालक साग खाने से हड्डी और मांस मजबूत रहता है। ये बताओ चना के सब्जी खाने से क्या फायदा मिलती है। पेट में गैस्ट्रिक की बीमारी नहीं होता है, पेट में गैस नहीं बनता है, पेट साफ रहता है। ये बताओ आलू की सब्जी ठंडी के मौसम में खाने से क्या फायदा मिलती है। ठंडी के मौसम में आलू की सब्जी खाने से शरीर में ठंडा नहीं लगता है, घुटनों में दर्द नहीं होता है, इसीलिए खाना चाहिए। ठंडी के मौसम में रोटी खाने से क्या फायदा मिलती है। ठंडी के मौसम में रोटी खाने से सर्दी जुकाम बुखार नहीं होता है, पेट ठीक रहता है, लेकिन रात में रोटी कम ही खाना चाहिए, रोटी भात दोनों खाना चाहिए।